दुनिया की 10 लग्जरीज ट्रेन। हेलो दोस्तों, ट्रांसपोर्ट के लिए अलग अलग साधनों में हमको यही लगता है कि एरोप्लेन ही सबसे महंगे और लग्जूरियस भी होते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। क्या आप कभी सोच सकते हैं कि ट्रेन भी लग्जूरियस हो सकती है? क्या आप कभी सोच सकते हैं कि ट्रेन की टिकट भी लाखों में बिकती होगी? और अंत में यह सब सोच सकते हैं कि ऐसा भारत में होता है? अगर आप नहीं सोचते तो ये सोचना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपकी सोच का जवाब देने के लिए हम आज लेकर आए हैं नया और इंटरेस्टिंग वीडियो, जिसमें आपको बताएंगे 10 महंगी और लग्जूरियस ट्रेनों के बारे में। चलिए मित्रों, वीडियो शुरू करते हैं छोटे से इंट्रो के बाद। नंबर 10, द गन। लग्जूरियस ट्रेनों की बात करें तो द गान नंबर 10 पर आती है, क्योंकि यह आपको पूरा ऑस्ट्रेलिया घुमाती है। यह ट्रेन जितनी लग्जूरियस है उतनी भी महंगी है। इस ट्रेन का सफ़र 2979 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकता है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के सबसे लंबे ट्रेन सफ़र में से एक है। यह ट्रेन आपकी सोच से कहीं ज़्यादा लग्जूरियस है। इसके फीचर की बात करें तो इसकी मेन बात है कि इसका पर्सनल केबिन। यहाँ आपको पर्सनल केबिन के साथ बेड पर ही ब्रेकफास्ट मिल जाएगा। इसका मिल भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। ट्रेन का पर पर्सन किराया लगभग $2637 है, यानी इंडियन करेंसी के मुकाबले इसकी कीमत 1,84,000 जितने रुपये है। इस ट्रेन का मेन पर्पज टूरिज्म है। नंबर 9, प्राइड ऑफ अफ्रीका। प्राइड ऑफ अफ्रीका ट्रेन पूरे अफ्रीका को कवर करती है। यह इंटरनेशनल ट्रेन है। यह आपके सफ़र में साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे, जाम्बिया और तांजानिया से होकर गुजरती है। इस ट्रेन को रोवन रेल द्वारा ऑपरेट किया जाता है। यह ट्रेन लग्जूरियस ट्रेन की एक अलग लेवल पर है। यहाँ आपको पर्सनल कैबिन मिलता है। साथ ही साथ यह ट्रेन फिक्स करती है आप बाहर की फोटोग्राफी बड़े आराम से कर सके। इसीलिए इस ट्रेन को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ज़्यादा की स्पीड में नहीं चलाया जाता। यहाँ पर पर्सनल ट्रेन की टिकट करीब $1580 है, यानी इंडियन करेंसी में इसकी कीमत तकरीबन 1,10,000 तक की है। नंबर 8, एक्सप्लोरर। एक्सप्लोरर साउथ अमेरिका की पहली स्लीपर लग्जूरियस ट्रेन है। यह ट्रेन काफ़ी लंबा सफ़र तय करती है। पहले यह ट्रेन सोपी राजधानी से शुरू होती है, उसके बाद यह वाइट सिटी तक जाती है। स्क्रीन का स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। इस ट्रेन में 24 कमरे हैं और सभी कमरे पूरी तरह से वेल फिनिश्ड है। इस ट्रेन में स्पा, जिम और बार जैसी सुविधाएं भी मौजूद है। इस ट्रेन का पर्सनल टिकट $1770, यानी कि इंडियन करेंसी में इसका प्राइस ₹1,25,000 है। नंबर 7, द गोल्डन ईगल। गोल्डन ईगल रशिया का सबसे ज़्यादा एरिया कवर करने वाली ट्रेन है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि यह ट्रेन लगभग 8 से ज़्यादा टाइम जोन को कवर करती है। यह ट्रेन साइबेरियन ट्रेन का लग्जूरियस वर्जन है। इस ट्रेन में आपको पर्सनल केबिन, अटैच वॉशरूम और भी लग्जूरियस फैसिलिटी मिल जाती है। ट्रेन गर्मियों में पूरी तरह ठंडी रहती है और सर्दियों में इसे गर्म किया जाता है। ट्रेन में लॉन्ड्री सर्विस, बार, स्पा, जिम के साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें मौजूद है। यह ट्रेन लगभग 11,000 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। कुल मिलाकर आराम का दूसरा नाम है गोल्डन ईगल। इस ट्रेन का पर पर्सन टिकट $17,795 तक होता है, जो कि लगभग 12,50,000 रुपयों के बराबर है। नंबर 6, रॉयल स्कॉट्समैन। ये ट्रेन यूएस की एकमात्र लग्जूरियस ट्रेन है। यह ट्रेन असल मायने में लग्जूरियस ट्रेन होने का एहसास दिलाती है। इस ट्रेन में आप कभी भी बोर नहीं हो सकते। इस ट्रेन में कुछ लोगों को सफ़र करने की ही इजाज़त मिलती है, यानी कि इस ट्रेन में आपके पर्सनल स्पेस का पूरा ख्याल रखा जाता है। यह जगह काफ़ी रिलैक्स करने वाली जगह है। इस ट्रेन के बार में आप 60 से भी ज़्यादा तरह की विस्की का आनंद उठा सकते हो। ट्रेन के अंदर का इंटीरियर काफ़ी रॉयल है। पर पर्सन किराया $4,000 तक है, यानी कि 2,80,000। नंबर 5, ईस्टर्न एंड ओरिएंटल एक्सप्रेस। ये एक इंटरनेशनल ट्रेन है। यह ट्रेन 3 देश थाईलैंड, मलेशिया और सिंगापुर से होकर गुजरती है। इस ट्रेन का इंटीरियर डिज़ाइन वर्ल्ड फेमस शंघाई एक्सप्रेस के डिज़ाइन पर किया गया है। ट्रेन का मेन्यू सबसे ज़्यादा खास है। इस ट्रेन में अलग अलग तरह के इंटरनेशनल डिशेस मौजूद है। इस ट्रेन का पर पर्सन किराया $3,050 है, यानी कि इंडियन करेंसी के मुताबिक इसका किराया 2,15,000 तक हो सकता है। यह ट्रेन मिडल एशियाई देशों को कवर करती है, यानी कि मिडल एशियाई देशों की सबसे लग्जूरियस और सबसे महंगी ट्रेन मानी जाती है। नंबर 4, द ब्लू ट्रेन।
द ब्लू ट्रेन साउथ अफ्रीका की ट्रेन है। यह ट्रेन प्रिटोरिया से केप टाउन तक का सफ़र तय करती है। इस ट्रेन की कुल सफ़र की लंबाई 27 घंटे तक की होती है और इस दौरान यह 1600 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। बीच में ही सारे स्टॉप आते हैं। यह ट्रेन मेनली कैंपरेली मायने पर रुकती है। यह ट्रेन पूरी तरह से लग्जूरियस है। यहाँ आपको पर्सनल कैबिन के साथ साथ पर्सनल बाथ टब भी मिलता है। यहाँ आप कभी भी 24 घंटे में बार में जा सकते हैं। इवन आपके कमरे में बैठे बैठे ड्रिंक्स ऑर्डर कर भी सकते हैं। यह ट्रेन अब तक की दिखाई गई सभी ट्रेनों में से सबसे सस्ती ट्रेन है। इसकी टिकट आपको 68,000 रुपयों में मिल जाएगी। नंबर 3, 7 स्टार इन क्यूशू ट्रेन जापान के सबसे लग्जूरियस ट्रेनों में से एक है। इसका नाम 7 स्टार इसके स्ट्रक्चर के कारण ही रखा गया है। इसमें 60 डिब्बे होते हैं जिसमें लगभग 14 कैबिन होते हैं और यह ट्रेन केवल एक बार में 30 लोगों को ही लेकर मुसाफरी करती है। आमतौर पर लग्जूरियस ट्रेनों में लोग इतनी ज़्यादा मुसाफरी नहीं करते, लेकिन इस ट्रेन की डिमांड इतनी ज़्यादा है कि लकी ड्रॉ निकाल कर ट्रैवल करने वाले पर्सन का टिकट नक्की किया जाता है। इस ट्रेन का पर पर्सन किराया 5,400 तक का $US है, जो 3,78,000 रुपयों के बराबर है। नंबर 2, वेनिस सिम्प्लॉन ओरिएंट एक्सप्रेस यूरोप की सबसे ज़्यादा लग्जूरियस ट्रेन मानी जाती है। ये ट्रेन यूरोप के 2 मेन शहर कवर करती है। इसके स्टॉप में लंदन, पेरिस और वेनिस जैसे बड़े शहर शामिल है। इस ट्रेन का खाना इस ट्रेन की खासियत है। यहाँ इस बात का खास ख्याल रखा जाता है कि खाने में यूज़ होने वाले सभी पदार्थ एकमात्र फ्रेश हो। हालांकि लोग क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। ट्रेन में कैबिन और दूसरी फैसिलिटीज़ के साथ साथ यह फैसिलिटीज़ भी है कि आप चाहे तो एक दिन के लिए भी आप मुसाफरी कर सकते हैं। इस ट्रेन का पर पर्सन किराया $3,100 है, जो लगभग 2,20,000 रुपयों के बराबर है। नंबर 1, महाराजा एक्सप्रेस दुनिया के लग्जूरियस ट्रेनों में अगर इंडियन ट्रेन टॉप करे तो यह बड़ी हैरानी की बात है। और आप यकीन मानिए, महाराजा ट्रेन आपको हैरान करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। यह ट्रेन दिल्ली से मुंबई तक का सफ़र तय करती है। आप ट्रैवल भले ही इस एरा में करें, लेकिन यह ट्रेन इस एरा की नहीं है। इस ट्रेन को राजाओं के ज़माने के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है, यानी ट्रेन का अंदर का पूरा माहौल कोई महल की तरह है। इस ट्रेन में आपको राजा की तरह ही फैसिलिटी दी जाएगी, लेकिन इस ट्रेन का टिकट भी आपको राजाओं के ज़माने को ही याद दिला देगा। दोस्तों, इस ट्रेन में 3 दिन का सफ़र तय करने पर पर्सन चार्ज $3,850 है, जो इंडियन करेंसी में 2,70,000 तक का हो सकता है। यह ट्रेन भले ही महंगी हो, लेकिन यह भारत का गौरव है। तो ये थी हमारी टॉप 10 लग्जूरियस ट्रेन इन द वर्ल्ड। अगर आपको इनमें से कोई भी ट्रेन पसंद आई हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और आगे किस टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं ये भी हमें सजेस्ट ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।